Yeah.
कुछ बड़े जहरीली तस्वीर रखने वाले फल भी सन, पर वो चाहता सी बाग दा माली चाहता सी कि इस बाग नाल संबंध रखने वाला हर मनुख अपने चुगिरदे दे सारे बूटियां नूं फलां तो पछाण सके, इसलिए उसने लगा दिया। संभाल भी करता है जेड़े बूटे उसने लगाए ने, संभाल करता है। पानी तो हर एक नूं दे ही जांदा है, जहरीले बूटियां नूं भी जिहड़े पाप कर देने, गुनाह कर देने, नास्तिक ने रोटी उन्हां नूं भी मिली जांदी, साह उन्हां नूं भी दे जांदा है। उन्हें अपने इस बाग विच सगल बनस्पत आन जड़ाई हर तरह के बूटे लगा देते, ते तैनू परख लई तेरे सामने एक इम्तिहान रख देता, जरा विचार कर, इस बाग नू समझ लवे ना, तेनू जीवन विच कदे ठोकर ना लगे। हुण जरा दोबारा इस लाइन नू पढ़ी, आस पास
ਵਿੱਚ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਸ ਪਾਸ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਆਸ ਪਾਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਤੋੜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਆਸ ਪਾਸ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਅੰਦਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਤੋੜਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਲਾਈਨ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਪੜ੍ਹੀਏ। ਬਾਗ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਕੁੰਡ, ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਖੂਹ, ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਟੋਭ ਲੱਗਣ ਆ ਗਏ। ਹੁਣ ਜੇ ਉਹ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਕੁੰਡਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਮਿਲਦਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਬਾਗ ਨੂੰ, ਬਾਗ ਨੂੰ ਤੇ ਪਾਣੀ ਚਾਹੀਦਾ, ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਜ਼ਹਿਰ ਕੁੰਡੇ ਕੁੰਡ ਨੇ, ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਤਲਾਬ ਨੇ, ਤੇ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਬੂਟਿਆਂ ਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਰਖਤਾਂ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਕੁੰਡਾਂ ਨਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਾਣੀ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਰੇ ਜ਼ਹਿਰੀਲੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਫਲ ਚਾਹਨਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਫਲ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਲਿਆ, ਬਗੀਚਾ ਲਾਇਆ ਇਸ ਲਈ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਫਲ ਲੱਗੇ। ਇਸੇ ਲਈ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਆਖਰੀ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹੋ ਗੱਲ ਆਖ ਦਿੱਤੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਫਲ ਨਾਮ ਜਿਨ ਗੁਰ ਤੇ ਪਾਇਆ ਉਹ ਗੁਰੂ ਕੋਲੋਂ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਫਲ ਨਾਮ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਰੋਕਣਾ ਵੇਖਿਆ ਮਾਲੀ ਨੇ, ਮਾਲਕ ਨੇ, ਬਾਗ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਵੇਖਿਆ, ਬਾਗ ਤੇ ਲਗਾਇਆ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਫਲ ਨਾਮ ਲੱਗੇ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਦੁਆਲੇ ਆਸ ਪਾਸ ਤਾਂ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਤਲਾਬ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਰਹਿਮਤ ਕੀਤੀ ਸਿਆਣੇ, ਉਸ ਬਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਬੂਟਿਆਂ ਨੂੰ ਹਦਾਇਤ ਕੀਤੀ, ਇੱਕ ਆਪਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ, ਹੱਕ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਤਲਾਵਾਂ ਦਾ ਖਾੜਾ ਛੱਡੋ, ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਤਲਾਵਾਂ ਵੱਲ ਨਾ ਦੇਖੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦਾ ਤਲਾਬ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦਾ ਤਲਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਮਨਾਈਏ, ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਏ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਇੱਕ ਹੈ, ਦੂਜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ
ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮਤਲਬ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾਨਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਏਕ ਹੈ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇੱਕ ਉਹ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਸ ਪਾਸ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਸ ਪਾਸ ਤਾਂ ਵਿਖੋ ਵੀ ਕੁੰਟਾ ਨੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਇੱਕੋ ਹੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਆਸ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਤੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਹੈ ਮਨ ਟਿਕਾਣਾ। ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਸ਼ਲੋਕ ਬਿਲਕੁਲ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੇ ਤਾਂ ਹੀ ਦੁੱਖ ਭੁੱਖ ਤੀਰਥ ਕੀਏ, ਜੋਗੀ ਜਤੀ ਜੁਗਤ ਪੈ ਤੇ ਕਰ ਕਰ ਭਗਵੇ ਭੇਖ ਪੈ, ਤੋ ਕਾਰਨ ਸਾਹਿਬਾ ਰੰਗ ਰੱਤੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਅੜੇ ਰੂਪ ਅਨੰਤਾ, ਕਹਿਣ ਨਾ ਜਾਈ ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਕੀਤੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਤੈਨੂੰ ਆਸ ਪਾਸ ਭਾਲਦੇ ਰਹੇ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਤੀਰਥਾਂ ਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮਸਜਿਦਾਂ ਵਿੱਚ ਠਾਕਰ ਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਡੇਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆਸ ਪਾਸ ਹੀ ਸੀ। ਮਨੁੱਖ ਤੇਰੀ ਢੂੰਡ ਕਰਨਾ ਮਿਲਣ ਤਾਂ ਆਖਰ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮਨੁੱਖ ਕਿਸੇ ਥਾਂ ਤੇ ਵੀ ਗਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਸਤਿਕ ਹਾਂ, ਰੱਬ ਦਾ ਪੁਜਾਰੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੀਰਥਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਜਾ ਕੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ। ਕਈ ਲੋਕ ਫਖਰ ਨਾਲ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਣੇ ਮੈਂ ਗਿਆ ਜੀ ਸਾਰੇ ਤੀਰਥਾਂ ਤੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਰ ਜਾਂਦਿਆਂ ਟੈਕਸੀ ਕਰ ਲਈ ਜਿੰਨੇ ਤੀਰਥ ਸਨ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਗਿਆ, ਫਖਰ ਹੈ ਗੌਰਵ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨ ਗਿਆ ਗੁਰੂ ਤਾਂ ਆਖ ਰਿਹਾ ਤੀਰਥ ਜਾਊ ਤਾਂ ਹੋਂ ਹੋਂ ਕਰਤੇ,
पंडित पूछो तो माया रहते ने। पर उनके मन में एक ख्याल है खोरे रब तीर्थां ते बैठा है पालदा है आस पास। गुरु कहंदे ने जप तप बरत कीने पेखण को चरना राम तेरे चरणा विच जुड़न लई तैनू वेखण लई मैं एने कर्म कीते। जप तप बरत कीने पेखण को चरना राम अगली लाइन विच कहन लगे तपत ना किते बुझे। आस पास बिखोर के कुंटा ते जाके भला तेरी तपत बुझ सकदी है? मुश्किल तो यही समझ मनुख आस पास वाल ज्यादा देख रहे हैं। हालांकि गुरु ने आख्या सी बाहर ढूंढन ते छूट पाई, बाहर नहीं ढूंढना। हुण इत्थे कहण लगे हो सकता है किसी के मन में ख्याल होवे कि बाहर वाला रब कोई हो रहा है, अंदर वाला कोई हो रहा है। बाहर वाला अमृत कोई हो रहा है, अंदर वाला अमृत कोई हो रहा है। कह लगे नानक अमृत एक है। इसलिए मैं पिछले प्रकरण पिछली बार आया कि मनुख ने हर धर्म का चिन्ह जिहड़ा है बाहर का बना लिया। बाहर स्थूल है, मनुख ने अमृत भी बाहर का बना लिया। इसलिए अमृत के जिन्ने चिन्ह सन वो सारे बाहर दे सन, अंदर तो झगत ही नहीं पाई इन्हें। जेड़ा नानक अमृत मणे माए तो नाल अमृत एक है, दोनों श्लोक बिल्कुल नाल इकट्ठे ने। पहला है नानक अमृत एक है, ते अगले श्लोक में है नानक अमृत मणे माए। दोनों श्लोकों में एक फैसला कर दिता पलिया, अमृत ता एक है दो नहीं। ये नहीं कि आस पास भी तेन अमृत मिल जाए कोई होर हो, अंदर भी होर, बाहर का अमृत देह का अमृत कोई होर हो, मन का अमृत कोई होर हो, एक अमृत वो हो जो देह से टिकता है, क्योंकि चिंता तेरे देह बन गए सारे। एक अमृत वो हो जो मन में टिकता है। कह लगे नहीं नानक अमृत एक है, अमृत एको ते वो है भी मन विच बार नहीं। कहन लगे नानक अमृत एक है, नानक अमृत मने माए, आइए गुरु प्रसाद। अमृत मन विच टिकदा है, साधन एक होंदा है सिद्धांत। साधन स्थूल होंदा है, सिद्धांत सूक्ष्म होंदा है। दो चीजां सी जिवें रोटी ते भुख दोहां दा आपसी संबंध है, रोटी ते भुख दा संबंध है। पर दोहां विच्चों एक चीज वेखियो, रोटी सूक्ष्म नहीं स्थूल है, रोटी स्थूल है, लेकिन भुख स्थूल है। रोटी मेरे को आ रही है, मेरे अगे थाल पे दिस रही है, मैं आखा भुख लगी है, किसी को की दिखावगा भुख लगी दी निशान मैनू लगी है ताहीं रोटी खावा। दिखाई नहीं जा सकती, रोटी का थाल दिखाया जा सकता है, क्योंकि भुख मिटाने लई रोटी एक साधन है, सिद्धांत नहीं, सिद्धांत भुख है। क्यों कारण है? मनुख रोटी नूं भुख नहीं कह सकता, गल वक्री है कि रोटी खान भुख जिन्हों लगी होवे उन्हें रोटी छड़नी भी नहीं, स्थूल है। पर रोटी को भुख नहीं किया जा सकता, इसलिए ख्याल कर
अमृत सतूल नहीं अमृत सूक्ष्म है, क्योंकि मन में जाना है ना, मन में सतूल चूस नहीं जा भी सकना, उसे तो सूक्ष्म नहीं जाना। मन में जड़ी चीज मन में जानी है, रोटी तो तन में जा सकती है, रोटी तन में जा सकती है, मन में नहीं। मन में राज नहीं जाना है, जब उन्हें आखना मैं राज गया, संतोख संतोख आ गया, राज गया। अंदर तो राज ने जाना है, मन में तन में रोटी ने जाना है। हुण रोटी त्यागनी भी नहीं, लेकिन रोटी नूं भुख नहीं आखना, रोटी नूं राज नहीं आखना। आदुआ दा सूक्ष्म ते स्थूल दा फर्क है। इसलिए एक ख्याल करियो, सिद्धांत ते साधन दोहां विच इह फर्क समझना है। साधन नूं छड्डना नहीं, पर फर्क है साधन बदलदा रहना है। रोटी दा कोई रूप थोड़ा, कई तरह की रोटी, कोई परौठा बना लैंदा, कोई ब्रेड खा लैंदा, कोई दलिया बना लैंदा, कोई जाना है अंदर भुख लगी, भुख स्थूल नहीं उस सूक्ष्म में। साधन जिहड़ा है उहनूं असीं उहदे ते निर्भर नहीं करना, निर्भर करना है सूक्ष्म ते सिद्धांत ते। क्योंकि मन विच सिद्धांत दा सफर है, स्थूल दा नहीं, साधन दा नहीं। इहो कारण है साधन जिन्ने ने उह सानूं दिसदे ने, भावें पाणी है, फीवर वी लवल असर, भावें पाणी है, भावें पतासे है, भावें बाटा है, भावें ठंडा है, साधन है। जिवें भुख लई रोटी जरूरी है ना किसे रूप च, इस तरह ख्याल करियो साधन त्यागने नहीं। मैं कहां भी खंडा बटा छड़ दे, पता से मेरा मतलब वो भी नहीं, वो एक साधन है। लेकिन निर्भर जिहड़ा है वो है सूक्ष्म ते। ते मैं पिछली बार अर्ज की सी उस गल नूं लैके अगे तुरना चाहना हुण, क्योंकि सूक्ष्म ते इहनां विच्चों इक्को चीज़ है, वो है बाणी, वो सतूल नहीं। ठंडा बाटा मिलिया जा सकता है, दिखाया जा सकता है, बाणी दिखाई नहीं जा सकती, बाणी देखी नहीं जा सकती, वो समझी जा सकती, वो अनुभव की जा सकती। तो एक ख्याल करियो, तन विच जाना है पानी दे बने हिस्से ने, मन विच जाना है बाणी ने, दो आदि अपनी थान है, स्थूल ते सूक्ष्म दी, जिवें साधन ते सिद्धांत दी, भुख दी ते रोटी दी, सांझ टुटदी नहीं। इहदा मतलब इह ना समझना सांझ तोड़ रहे नहीं, दोहां चीज़ां नूं असीं समझ रहे, क्योंकि जिहड़ी चीज़ मने विच आ गई उत्थे रुकना है। गुरु आख रिहा है, निर्भर करना वो है, वो जेड़ा मन विच चला जाए, ते मन विच की जाना है बाणी ने, ते बाणी जो जीओ जाने, किस अंतर रवे हर नामा, मन विच अमृत रूप बाणी ने जाने। मैं हैरान होया, श्री गुरु ग्रंथ साहब विच एक शब्द दी तुक मेरे सामने आई, जिहड़ी बाण दे अज दे सब्जेक्ट नाल भी संबंध रखदी सी। अज दा सब्जेक्ट सी एक बगीचा पेड़ घन करया, अमृत नाम तहां मैं फलया, ऐसा करो विचार ज्ञानी, जाते पाई है पर निर्वाणी, आस पास बिखुआ के कुंता, बीच अमृत है भाई, आसे पासे अगे पीछे दूर नेड़े जेड़े पासे चाहत मारना जहर ही जहर है। ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਥਾਂ ਤੇ ਵੀ ਅਨੇਕਾਂ ਥਾਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿੱਧਰ ਵੀ ਦੇਖਣਾ
जहर ही जहर है। इसलिए मेरा बाग कितने बर्बाद ना हो जाए, मैं विच अमृत का खून आ गया। उन्हें मन विच भेज दिता, मन उनके लिए खूह बना दिता। बीच अमृत है भाई ने, हुण मन विच तू झात मारी। गुरबाणी की एक लाइन पढ़, सतगुरु कहते हैं जिस वे तेरा दिल चाहे तो अमृत पीना चाहे अंदरों भर के पी ले। अमृत अंदरों भर के पीने वाला पानी थोड़ा है। सोचो गुरबाणी कहने लगे अंदर खूह ना, खूह ला दिता अमृत भरिया। कहने लगे किवें पीता जाए, गुरबाणी दी तो कह कहने लगे शब्द काढ पीए पणहारी। जो भी तेरा दिल चाहे ना, हर रोज का नितनेम क्यों दिता, तू एक बारी अमृत छक ले बस, अमृतधारी हो गए। तन तक अमृत सीमित करने वाले अज तू अमृत बदनाम कर लिया। अमृत वर्गी गुरु गोबिंद सिंह पातशाह जी वालों आई हुई बख्शिश तेरी झोली पई, पर तू उसनु बदनाम कर लिया। क्योंकि अमृत का प्रगटावा तेरे विचों नहीं हो रहा। गुरु ने गल की, कह लगे भलिया मैं तेनों नितनेम अमृत का क्यों दिता सी, जिस वेले सवेरे उठ के जप जी का पाठ करे ना समझी मैं अमृत पी रहा। अमृत बाणी हर हर तेरी, अमृत बचन सतगुर की बाणी, जो बोले सो मुख अमृत पावे तो तेरे अंदर खून आ दिता। तू एक दिन अमृत छक के मगरों जो मर्जी करता फिरे, उसकी आम दिख रहे इस गल तो अमृत वर्गी पवित्र शब्द तेरी चीज जी बदनाम हो रही है। लोग कहन लग पे अमृत धारी हो जी सब जाने, सिर्फ उपरले रूप में देखिए तो सचमुच इवें ही दिसदा है। तो गुरु ने आख्या नहीं, मैं तेरे अंदर अमृत का खूह ला रहा। यह जिहड़ी बाणी तेरे अंदर भेज रहा ना, सूक्ष्म जिहड़ी मन विच वसनी है, वह मन विच एक खूह लग गया है अमृत का। हर रोज सवेरे उठ के जदों तू जप जी का पाठ करे समझी मैनू अमृत का घुट अंदरों आ रहा है। एक खूह है कि तू रोज अमृत पी सके। गुरु ने आख्या समझ रहे, बाणी अमृत नालों टुट के आस पास दे बाहरले वस्तुआं ते सत सिद्धांत दी बजाय साधना नूं ही अमृत बनाई बैठे ने। गुरु कहिंदे ने उहनां दे अंदर हरी अवल नहीं हो रही, वो तां बाणी गुरु तां बाणी सी, गुरु नालों टुट गए। हुण बाटा कोई गुरु ते नहीं ना, खंडा कोई गुरु तो नहीं ना, पानी कोई गुरु नहीं, पता से ओ गुरु तो सी बाणी, वो तो साधन सन, साधन सन। नतीजा ही निकलिया उनके नालों टुटन नाल मानो सिख गुरु तो मनमुख हो गया। जिस दिन बाणी की विचार छड़ दित्ती, बाणी का संग्रह करके अंदर मन विच ना वसाया,
दिन मानुख गुरु तो मानुख हो गया, वो गुरु तो टुटिया होया मानुख, केवल आस पास तो अमृत समझन वाला, उनकी हालत भी गुरु ने बाणी बचा दी। कह लगे मनमुख ओ भास, मनमुख ओ भे सुख गए, क्योंकि अंदर उन्होंने बाणी नहीं गई, मन में जड़ी बाणी ने टिकना सी, बाणी अमृत ने जड़ा अंदर खूह लगना सी, वह ना लगया। मनमुख उबे सुख गए, ना फल तिन्ना छाओ। हूँ हरे दरख्तों नूं ही फल लगते हैं, तो हरे पत्ते लगते हैं, तो हरे पत्तिया की छां होंगी दरख्त के, दो ही फल सुख ने, एक फल एक छां। लोग छां भी मंडते हैं, फल भी खाते हैं। पर कहने लगे गुरु तो बेमुख होए, गुरबाणी नालों टुटे हुए मनुख जड़े ने, वो अपने आप में दरखत तो समझते हैं, पर यो जे सुख जाते हैं गुरु नालों टुट के, ना उन्हां कोल फल लगते ने, ना उन्हां दी छां रहती। कह लगे तो जे लोग यो जे लोग जे गुरबाणी नालों टुटते ने, लोग उन्होंने नेड़े भी नहीं जाते, उन्होंने डर लगता है, उन्होंने हर हर वक्त के हालात, उन्होंने वर्ताओ इस किस्म के बन जाते हैं, समाज में उन्होंने प्रवान भी नहीं किया जाता। गुरबाणी के लफ्ज ने गुरु कहते हैं शब्द ना नाओ, ना उन्हां कोल नाम, ना उन्हां कोल शब्द गुरबाणी, क्योंकि इन्हें उपर नहीं टिकना, इन्हें ते अंदर जाना है। नानक अमृत मने माए, इस दो गल्लां नूं आपस विच जोड़ के संबंधित करके जिन्नी देर असीं नहीं समझते, सानू पता होवे जिन्हों असीं अमृत कहने हां वो सूक्ष्म है, वो मन विच टिकदा है, ते जदों मन विच टिकदा है उदों मनुख के विचार बदलते हैं, उदों उनके मिठ बोलड़ापना होंदा है, उदों उनके प्यार पैदा होंदा है, नफरत खत्म होंदी है। सारे जिहड़ियां गुण ने वो मन विच अमृत दे जाण नाल तन में तो केवल पखंड रह जाता है, तन में तो केवल दिखावा रह जाता है। गुरु ने आख्या कटिए ते नित जालिए उन्ना शब्द नाना। फिर कह लगे यो जे दरखत नूं कोई बदलना चाहे, गुरबाणी लफ्ज कह लगे वो अपना सुभाव बदलता भी नहीं, अमृत लै लै नीम संचाई। जे नीम दे दरखत नूं कोई अमृत पतासे घोल घोल पाउंदा रहे
ਸੌਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਨਿੰਮ ਮਿੱਠੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਤੁਮੀ ਤੁਮਾ ਵਿਸ ਅੱਕ ਧਤੂਗਾ ਨਿੰਮ ਫਲ ਮਨਮੁਖ ਵਸੈ ਤਿਸ। ਬਾਣੀ ਰੂਪੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨੂੰ ਮਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਢੂੰਡਦਾ, ਮਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਟਿਕਾਉਂਦਾ, ਅੰਦਰਲੇ ਖੂਹ ਤੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਜਲ ਨਹੀਂ ਛਕਦਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਦੀ ਹਾਲਤ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਲਈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਖਿਆ, ਮਰਿਆ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਕਿ ਇਹ ਰੱਬ ਦਾ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਬਾਗ ਕਿਵੇਂ ਹਰਾ ਭਰਾ ਰਹਿ ਸਕਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਦੁਖਵਾਂ ਦੇ ਕੁੰਟਾਂ ਵੱਲ ਝਾਕ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਸਰੇ 'ਤੇ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਬਾਗ ਦਰਖਤ ਹਰਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕੇਗਾ ਜੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵਸਾਏਗਾ। ਜਿੱਥੋਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੇ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਬਿਪਤਾ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਹੋਵੇ, ਅੰਦਰ ਝਾਤ ਮਾਰੇ ਅਤੇ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਇਹੋ ਗੱਲ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਚਾਹੇ ਸ਼ਬਦ ਕਾਢ ਪੀਏ ਪਨਹਾਰੀ, ਇਹੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਵਕਤ ਹਰ ਸਮੇਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮਿਲਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਅਸੀਂ ਆਸ ਪਾਸ ਵੱਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੇਵਲ ਬਾਹਰਲੇ ਦਿਖਾਵਿਆਂ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ, ਬਾਹਰਲੇ ਦਿਖਾਵਿਆਂ ਦਾ ਧਰਮ, ਬਾਹਰਲੇ ਦਿਖਾਵਿਆਂ ਦੀ ਸਿੱਖੀ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਆਸ ਪਾਸ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਬਜੈਕਟ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰੀਏ। ਆਸ ਪਾਸ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੇ ਚਸ਼ਮੇ ਨਾਲੋਂ ਕਿਵੇਂ ਟੁੱਟ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅੰਦਰ ਝਾਤ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਰਹੇ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਾਲੋਂ ਕਿਵੇਂ ਟੁੱਟ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਆਸ ਪਾਸ ਸਾਡੇ ਕੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖੀਏ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ। ਕਿ ਮਾਤਾ ਚਾਚੇ ਕਾ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।